इसमें ज़्यादा आता है क्या दर्द? इसमें ज़्यादा है। पहले इसमें रहता था लेकिन इसका दर्द अब खत्म हो गया। अच्छा, बाएं में बात है जगह कितना अंदर है? जी। ठीक, आराम से लीजिए। दिक्कत है ना? नहीं। आराम से शरीर ढीला रहे, मतलब फ्लेक्सिबल हो जाए। सर ढीला रखो। तो कैसा लग रहा है? जी सर, पहले से बढ़िया है। पहले से जी 50% आराम मिल गया। 50% जी ये क्या वाला? जी। ये 2-3 सिनेमा आएंगे।